अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह आप सब लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे। सो गाइस, आज हम लोग बनाने वाले हैं बेसन का शीरा। रमज़ान के बाद ये ना पता नहीं सबके गले क्यों ख़राब हो गए हैं। मतलब लाइक थोड़ी सी थकावट भी है, लाइक थोड़ा सा वेदर भी चेंज हो रहा है, उस करके भी सबके गले जो है ख़राब हो रहे हैं, फीवर हो रहा है ना, राइट। सबको बहुत थकान सी हो रही है। तो उसके लिए आज मैं आपके लिए एक रेमेडी लेकर आई हूँ। उसका नाम है बेसन का शीरा। वो भी बहुत हेल्दी होता है। अगर आपको कोल्ड एंड कफ हो रखा है तो आप ये रेमेडी ज़रूर ट्राई कीजिए। इंशाल्लाह आपको बहुत जल्दी फ़र्क पड़ेगा। तो हमने इसके लिए देखिए यहाँ पे 7 से 8 बादाम लिए हैं, उसको बारीक बारीक कट कर लिया है। ठीक है, यहाँ मैंने 2 चम्मच जो है बेसन लिया है। यहाँ पे मैंने जो देसी घी लिया है, देसी घी को जो मैं अच्छे से इसमें कढ़ाई में मेल्ट कर लूँगी। गैस की फ्लेम को जो है हमें सिम रखना है। सिम पे ही हमें अपना जो है बेसन भून लेना है। हम इसमें बेसन डाल दिया है देसी घी में और इसको अच्छे से भून लेंगे। अब हम इसको अच्छे से घुमाते रहें ताकि हमारे बेसन में जो है लम्स ना पड़े, गुड़िया ना बने इसमें हमारी। शुरू में पड़ जाएंगी, बट आप जैसे जैसे घुमाते रहेंगे इसको तो आपके लम्स इसके अच्छे से निकल जाएंगे। ये देखिए हमारे लम्स सब निकल चुके हैं और इसको अच्छे से हम देसी घी में भून लेंगे। साथ साथ हम यहाँ पे ऐड कर देंगे बादाम को भी हमें अच्छे से भून लेना है इसमें। गैस की फ्लेम को जो है हमें सिम ही रखना है, ज़्यादा हाई नहीं करना है। ज़्यादा हाई करेंगे तो हमारा बेसन जो है जल जाएगा। जब इसकी धीमी धीमी खुशबू आनी स्टार्ट हो जाए और हल्का सा जब इसका गोल्डन कलर हो जाता है हमारे बेसन का, तो समझ जाइएगा हमारा जो बेसन है वो अच्छी तरीके से भुन चुका है। अभी हमें तकरीबन इसको 2 से 3 मिनट तक अच्छे से भून लेना है। ये देखिए हमारे बेसन ने जो है कलर चेंज कर दिया, बहुत ही अच्छी सी खुशबू इसमें से आ रही है। ये देखिए इस तरीके से जो है गोल्डन हो चुका है। हमारा जो बेसन है वो बहुत अच्छी तरीके से भुन चुका है। और अब इसमें हम ऐड करेंगे 2 चम्मच चीनी और चीनी को अच्छे से मिक्स कर देंगे इसमें। मीठा जो हमने थोड़ा सा इसमें ज़्यादा रखना है, क्योंकि जो मीठा हम इसमें गरम गरम पियेंगे वो हमारे गले को जो है बहुत रिलीफ देगा। और अब हमने इसमें डाल देना है पानी और इसमें मिक्स कर देंगे। देखिए हमारा बेसन का शीरा जो है तैयार हो चुका है अच्छे से। जो चीनी थी वो भी अच्छे तरीके से मेल्ट हो चुकी है। और हमने अब बेसन का शीरा जो है इतना ही पतला रखना है, ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है हमें इसको, पतला पतला। और इसको ऐसे ही गरम गरम पी लेना है। ये बहुत टेस्टी भी है और इतना ही हमारे लिए हेल्दी भी है। इसे पीने के बाद जो हमारा जो गला में पेन हो रहा है, खराश हो रही है, इससे सबको आपको बहुत रिलीफ मिलेगी। अब से हम सर्व कर लेते हैं। आप देख सकते हैं हमारे बेसन का शीरा जो है बहुत अच्छे तरीके से रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं हमारी कंसिस्टेंसी जो है इसकी इतनी ही पतली होनी चाहिए। ये देखिए। सो आई होप आपको मेरी आज की रेसिपी बहुत अच्छी लगी होगी। तो गाइज आप भी रेसिपी घर में ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर किसी के भी गला खराब है, कफ हो रहा है, तो आप ये शीरा बनाकर खाइए तो आपको जो है बहुत रिलीफ मिलेगा। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो एंड मेरी वीडियोज़ को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। मेरी वीडियो के लिंक को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाय बाय।